हालांकि बहुत गुस्सा। मैं उधर मतलब रहता था जब भी फोन लगाते मैं रात के आ जाता तो कभी कभी। अरे मूड हो जा रहे लाड़ी को भी, तू समझे नहीं बात के यार। मूड नहीं रे लौड़ा हम समझे नहीं बात के। भाई तो मूड रहे वहाँ पे ये बहन की कहीं दारू नहीं पी ले रात में मैं ऐसे ही रह जाऊंगा। सोचे यार घर वाले भी। दारू तो पीऊंगी मैं, गंदन हो गया छोड़ दिया भाई आपने। मगर एक बात की बात बता रहा हूँ मैं। हाँ ये भी फिक्र सोच है। समझने वाली, कभी चाला में लग जाए पूरा हम पिलवा देते हैं। दारू पी ले, हाँ ये भी फिक्र ये फिक्र रहे घर वाला की, मेन बात वही है। कि दारू पी ले। नहीं पर जिम्मेदार आदमी को पता रहे कि यार अपन नहीं पिए में दारू। तो और पीने वाला उन माने भी नहीं भैया, रोज की चाहिए। रोज की दारू भी नहीं मजा देती। रोज की दारू भी, रोज का मुर्गा भी मजा नहीं दे तो कहीं भी। टाइम टाइम से लेनी वही मजा दे। हाँ पेट भरन हम खुद जाता था। हाँ बहन का 2-2 हज़ार रुपये 2200 रुपये रोज कमा के लाता था। डेली आधा किलो मुर्गा डेली चलता था शाम शाम के टाइम। घर पे लाके। हाँ बहन की 1-2 पीस खवा, बाकी घर वाला ही खाता था। वहाँ चुज्जा वहाँ रेत भरने वाला। हाँ हाँ 1 क्वार्टर पी ले लाल किले के। बहन की रोटी नहीं खाने देगी। हाँ तो थक जा यार अब दिन भर। 4 बजे उठ के रोटी बनवा लेना, 3 बजे 4 बजे तो निकल जाना यहीं से। फिर दिन भर वहीं कीचून वहाँ इंदर हम पहुँच जाना पहली बार, और रेत भर के लाना डुबकी में पानी में। नाव पे भरा। हाँ क्यों भरा। हाँ तो कितो उंडो रे वो। अरे वहाँ तो पूछे मत, वहाँ बहन को पुरसा 1 पुरसा पानी में भरना पड़े। अने कभी ज़्यादा गिर जा रेत नहीं मिले तो स्टूल से ही भरना पड़े। अने स्टूल लगा के। हाँ वो को मतलब कि नीचे स्टूल रखा। हाँ स्टूल रखा है, मतलब डुबकी लगाना पुरसा 1.5 पुरसा में, फिर स्टूल पे खड़ा होकर फिर किस्ती में डालना रेत। बहुत दिक्कत वालों काम रे। स्टूल चलाने वाला चला ले, अगर स्टूल में अगर भूले पड़ो नहीं आदमी फेल हो जाए, स्टूल में उलझ जाए तो बहन को वही फिर कहीं फिर हो जाए वो काम। हाँ एक बार सांस रुके कि गया। और जान की स्टूल भी चलाना हम तो सब सीख गए। स्टूल सब चला ले। ऊपी वाला सब सिखा दिया रे हमके तो। ये भी बहुत भरे रे। अरे ऊपी वाला उनकी माँ की चूत, अपने वाला सीख जाए तो ऊपी वाला गांड फाड़ दे। ओपी वाला कौन? ये इधर ये साइड का। अच्छा